السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان ستین میر اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں سٹی ایکسپریس نیوز۔ ناظرین، میں آپ کو مظفر آباد اسٹیشن میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس وقت میں موجود ہوں جلال آباد پارک میں۔ جلال آباد پارک کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں تو ایک قدیمی پارک ہے، ایک مظفر آباد کا مشہور پارک ہے، اگر اس کو فیملی پارک کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ 1958 میں اس کا جو ہے وہ بنیاد رکھی گئی، اس کے بعد 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے نے اس کو بالکل تباہ کر کے رکھ دیا، لیکن اس کے بعد اس کا کام جو ہے وہ جاری کیا گیا اور 8 اکتوبر 2007 کو صدر پاکستان اس وقت جو تھے پرویز مشرف صاحب، انہوں نے اس کا دوبارہ افتتاح کیا۔ اس کے بعد پھر ایک دفعہ جلال آباد پارک ماشاء اللہ سے ترقی کی راہ پر گامزن ہے ناظرین۔ لیکن اس سے پہلے جب میں آیا تھا، میں نے یہاں پہ ایک پروگرام کیا تھا، اس وقت ٹوریزم کے حوالے سے جب میں نے یہاں پہ پروگرام کیا تھا تو ماشاء اللہ سے یہاں پر لوگوں کی بہت زیادہ گیدرنگ تھی اور لوگ بڑے، ہم نے ان سے بات چیت کی تو بڑے دور دراز سے یہاں پر لوگ آئے ہوئے تھے، پاکستان سے، مثلا پشاور سے، لاہور سے، کراچی سے، پورے لاہور اور پورے پاکستان سے یہاں پر لوگ آئے ہوئے تھے۔ لیکن بدقسمتی سے، انفارچونیٹلی، آج مجھے لوگوں کی کمی لگی۔ اب ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے رمضان المبارک ہے، لیکن ایسی وجہ نہیں ہے، کیونکہ پچھلے رمضان المبارک کو جب ہم نے یہاں پہ پروگرامز کیے تھے، ایک دو پروگرام میں نے کیا تو ماشاء 800 اور 1000 کے لگ بھگ یہاں پر لوگوں نے افطاری کی تھی، اور 3-4 دن پہلے کی بات بھی ہے کہ یہاں پر لوگوں نے 800 کے 1000 کے لگ بھگ لوگوں نے یہاں پر افطاری کی۔ لیکن جو ہم نے ایک وجہ دیکھی کہ آج یہاں پر جو لوگوں کی کمی ہے، وہ اس کی وجہ کیا تھی، جو کافی دنوں سے، 2-3 دن سے جو ہے وہ کمی لگ رہی ہے، اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک تو یہاں پر ایک مسئلہ جو ہمیں پتہ چلا وہ یہ ہے کہ یہاں پر عورتوں کے ساتھ جو ہے ان کی جو عزت نہیں کی جاتی، جو لوگ یہاں پر آتے ہیں، جو لڑکے یہاں پر آتے ہیں، وہ چھیڑ چھاڑی سب کے تو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ سب لوگ ایسے ہی ہیں، لیکن ایک تو یہ مسئلہ ہمیں پتہ چلا۔ دوسرا یہ مسئلہ پتہ چلا کہ یہاں پر، میں آپ کو بتاؤں گا تھوڑی دیر بعد، کہ جو ایک یہاں پر جو یہاں کی انتظامیہ، انہوں نے ایک لیگل وے رکھا ہوا ہے یہاں پہ انٹرسٹ کا، لیکن وہ لیگل وے جو ہے وہ اب لیگل وے رہا نہیں۔ وجہ یہ ہے کہ جو انٹرسٹ یہاں کی جو مین گیٹ ہے وہ انہوں نے بند کر دی تھی عام لوگوں کے لیے، فیملیز کے لیے رکھی تھی کہ وہ یہاں پر آ کے افطاری کر سکتے ہیں، اس کی خوبصورتی سے جو ہے وہ لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ لیکن اب میں آپ کو ناظرین یہ بتاتا چلوں کہ یہاں پر ایک ایسا راستہ جہاں سے گرل توڑ دی گئی ہے، اور یہاں سے جو لڑکے ہیں، لڑکے کے ہیں یا جو بھی کے ہیں، جو لوگ چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں، وہ ایسے لوگ ہیں جو یہاں سے انٹرسٹ کرتے ہیں، جو کہ ایک بہت غلط بات ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ لیگل وے نہیں ہے، یہ بالکل ان لیگل وے ہے۔ یہ آپ جو میرا کیمرہ مین صاحب اگر آپ کو دکھا سکیں، یہ وہ جگہ ہے، یہاں سے انٹرسٹ بند کی گئی ہے، یہ گرل توڑ دی گئی ہے اور یہاں سے چھلانگے لگا کے لوگ یہاں پہ اندر داخل ہوتے ہیں، اور حالانکہ اس جگہ سے بالکل منع کیا گیا ہے یہاں سے اندر جو داخل ہوگا، کیونکہ ایک لیگل وے ہے کہ آپ ٹکٹ لے کے اندر داخل ہوں، چاہے وہ ہم انتظامیہ سے بھی بات چیت کریں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے کہ ٹکٹ کتنے ان کو، ایک روپیز کے حوالے سے ٹکٹ ہے یا پھر کوئی اور وجہ ہے، لیکن آئی تھنک زیادہ سے زیادہ ہوگا 10 روپے کا ہوگا، 20 روپے کا ہوگا، آپ ٹکٹ لے کے اندر داخل ہو جائیں، اگر آپ ایک لیگل وے کے تھرو اندر آپ داخل ہونا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہم نے مسائل دیکھے ہیں، جو یہاں پر اب بہت زیادہ مسائل ہیں، کہ فوارے جو ہیں، جو پانی کے جو ایک وہ ایک سسٹم تھا وہ بند کر دیا گیا، وہ بھی آگے آپ کو دکھاتے ہیں، اور اس کے بعد یہاں پر جو اس کے علاوہ بڑے مسائل ہم کو دیکھنے کو ملے، یعنی کہ یہاں پہ جو ایک ریسٹورنٹ ہے جس کے حوالے سے کہا گیا کہ بڑی مہنگی چیزیں فروخت کرتے ہیں، بہت مہنگی چیزیں فروخت کرتے ہیں یہاں پہ، اور ریٹس ان کے بہت زیادہ ہیں، پھر اس کا ایک وجہ یہ بھی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، یہاں پر میں نے دیکھا کہ بالکل نلکوں میں سے پانی کی جو ہے وہ بالکل نلکے یہاں پہ پانی ان کا خشک ہو کے رہ چکا ہے یا بند کر دیا گیا ہے، ایک تو یہ وجہ ہے۔ اس کے علاوہ ہم لوگوں سے، فیملی جو یہاں پر، کچھ لوگ یہاں پر آئے ہیں، ان سے بھی بات چیت کریں گے کہ کیا ایسے مسائل ہیں جن کی وجہ سے کیا ان کو یہاں پر پرامن ماحول میسر ہوتا ہے، کیا انتظامیہ ٹھیک ہے، اور ایک اور مسئلہ جو ہے وہ سیکیورٹی کا مسئلہ ہے کہ یہاں پر اگر مین گیٹ پہ اگر ان یونیفارم اگر ایک پولیس آدمی کو بٹھا دیا، ایک یونیفارم کا بھی ڈر ہوتا ہے، لوگ تھوڑا سا محتاط ہو جائیں گے، احتیاط کریں گے کہ ایسا کوئی مسئلہ نہ ہو، کیونکہ ہم نے 2-3 دن پہلے بھی دیکھا یہاں پر ایک بہت بڑی لڑائی ہوئی ہے، جھگڑا ہوا یہاں پہ، جس کی وجہ سے جو ہے لوگوں کے دل میں ایک خوف و ہراس پیدا ہو گیا، اور یہاں پر ان کی ایک نہ آنے کی ایک وجہ یہ بھی بنی۔ ہم لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا ان کو کیسا لگ رہا ہے یہاں پہ آ کے، اور کیا کیا مسائل ان کو درپیش کرنے پڑ رہے ہیں۔ جی ناظرین، اس وقت میں سر کچھ اسٹوڈنٹس موجود ہیں، ان سے بات چیت کرتے ہیں کہ ان کا یہاں پر کیسے آنا ہوا۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کیا نام ہے آپ کا؟ طلال رئیس۔ طلال رئیس صاحب، آپ کیا کرتے ہیں؟ میں اسٹوڈنٹ ہوں۔ کیا کرتے ہیں، کون سی کلاس میں آپ؟ BSc 4th year۔ BSc 4th year میں، تو لوکل ہیں آپ؟ جی میں لوکل ہوں۔ تو اس سے پہلے بھی یہاں پر آنا ہوا یا پہلی مرتبہ؟ جی آنا ہوا، بہت مرتبہ۔ تو بہت مرتبہ، کیا خاص وجہ کیوں آتے ہیں؟
पर सुकून माहौल है और ज़्यादातर यहाँ पे स्टडी के लिए आते हैं और पार्ट टाइम अपना टाइम स्पेंड करने के लिए आते हैं। अच्छा, तलाल साहब, कुछ मसाइल हमें आज लगे यहाँ पे, जैसा कि बिल्कुल एक इलीगल तरीके से लोग यहाँ पर दाखिल होते हैं, लेकिन मना है, इंटरेस्ट यहाँ से मना है, इस हवाले से आप क्या कहें? हम महकमे से रिक्वेस्ट करते हैं, पूरी मुजफ़्फ़राबाद की जानिब से महकमे से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि इंट्री के और गेट से इंट्री के टिकट रखे जाएं, और ये जो आवारा लड़के आते हैं, हमारी फैमिलीज आती हैं, बहनें आती हैं, और उनको तंग किया जाता है, छेड़खानी की जाती है। अच्छा ठीक है, ज़बरदस्त हो गया जी। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या नाम है आपका? आप क्या कहेंगे दनियाल साहब इस हवाले से, यानी कि जो यहाँ पर जैसे इन्होंने कहा हमारी बहन माओ को साथ जो है वो छेड़ा जाता है, और इन्होंने फिर एक मशवरा दिया कि एक मतालबा किया कि अगर एक तरीका कार मुख्तस किया जाए, टिकट रख दिया जाए, बेशक उसके 10 रुपये लिए जाएँ, 15 रुपये लिए जाएँ, 5 रुपये लिए, जो उनका एक क्राइटेरिया, जो एक तरीका कार है, इस वजह से आप क्या कहेंगे? होना चाहिए ऐसा? होना चाहिए। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आप क्या कहेंगे भाई जान? मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारी भी फैमिली जाती है, माएँ बहनें आती हैं, हमें ये करना चाहिए, सबसे ये रिक्वेस्ट की जाती है कि ये फैमिलीज़ के लिए एक अलहदा सा टाइम रखें, और इसके अलावा टिकट होना चाहिए। हमारा जो भी लड़के यहाँ पे आते हैं, जाहिर सी बात है हर एक की माँ बहन होती है, ये आके वहाँ पे छेड़खानी करते हैं, इस तरह की बिल्कुल इस तरह का काम नहीं होना चाहिए। ये और इधर उधर से जो रास्ते इन्होंने खोले हुए हैं, ये रास्ते बिल्कुल बंद होने चाहिए। सिक्योरिटी यहाँ पे जो है अच्छी तरह से होनी चाहिए। एक सिक्योरिटी गार्ड होता है, वो बेचारा क्या करेगा, कहाँ कहाँ पर जाएगा, इतनी बड़ी जगह है, एक सिक्योरिटी गार्ड नहीं होना चाहिए यहाँ पर, तकरीबन 2-3 होने चाहिए। हर एक की माँ बहन यहाँ पर आती है, अगर हर एक के साथ छेड़खानी की जाएगी तो यहाँ पर कल कौन आएगा? ठीक है, तो हमारे लड़कों के लिए क्या पैगाम देंगे? हमारे लड़कों के लिए ये पैगाम दिया जाएगा कि घर में अपनी माँ बहन को देखें, दूसरे की माँ बहन को ना छेड़ें यहाँ पे आके। जाहिर सी बात है कल वो इनकी माँ बहनों को छेड़ेंगे, दूसरे दिन उनकी माँ बहनों को। बिल्कुल, दुनिया में वफात अमल है, जैसा करेंगे वैसा ही करेंगे आप। और क्या सिक्योरिटी के आपके लिए, आपने बिल्कुल एक अच्छी राय दी, बहुत अच्छा आपको मुझे लगी आपकी बात की, 2 से 3 और लोग होने चाहिए यहाँ पे। तो जो इस ये एक गेट बिल्कुल इलीगल तरीके से इन्होंने यहाँ से तोड़ा हुआ है जी, क्यों ऐसा क्यों, वैसे क्या इसको हम अपनी इंतजामिया की सुस्ती के हैं, या एक हम अपने माशरे की बदकिस्मती समझे कि ऐसा हो रहा है हमारे पार्क में? एक माशाल्लाह से एक कदीमी पार्क है, बड़ा खूबसूरत पार्क है, बड़े दूर दराज से लोग आते हैं, और रनिंग का प्रोसेस भी गवर्नमेंट के लिए, इसके लिए हमें ये करना चाहिए। यहाँ पर माहौल की कोई गलती नहीं है, गलती जो है हम सब लोगों की है, हमारी अपनी गलती। अगर हम इसके ऊपर इस बात को मद्देनज़र रखें, अगर देखा जाए कि यार कौन सी चीज़ है जिससे हमें नुकसान पहुंच रहा है, तो हम उस चीज़ को उस पर अमल करना चाहिए ना, हर चीज़ का जगह तो अच्छी होती है, लोगों का अच्छा होना चाहिए, लोगों का अच्छा होना चाहिए। यहाँ पे गलत एंट्री के लिए कोई बंदा ना आए, किसी एक लड़के को आने ही ना दें, फैमिली के बगैर अलाउ ही नहीं हो। ठीक है, यानी कि टिकट्स वगैरह इंतजाम होना चाहिए, अगर टिकट्स के लिए पैसे रखे जाएँ तो वो भी देने को तैयार हैं? बिल्कुल, बेला शक पैसे भी होने चाहिए, इसमें कोई मसला नहीं है, जाहिर सी बात अपनी इज्जत के आगे पैसे की कोई। ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त बात की आपने। एक नाज़रीन, बिल्कुल एक आपने इनकी गुफ्तगू सुनी, बड़ी पुरसर गुफ्तगू इनकी लगी, और बड़ी माशाल्लाह से अच्छी गुफ्तगू की इन भाई ने। बिल्कुल एक टिकट का एक तरीका रख लें, सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़रूरी है कि सिक्योरिटी को थोड़ा बढ़ाया जाए, ताकि लोगों में जो है वो एहतियात बरतें, और ये ज़रूरी भी है कि जहाँ बाकी पार्क्स में आप देखें तो सिक्योरिटी के एक बाकायदा ठीक ठाक इंतज़ाम होता है। बाद पार्क को जहाँ कहा जाता है कि फैमिली पार्क है, बच्चे यहाँ पे आते हैं, चिल्ड्रन पार्क कहा जाता है इसको, क्योंकि यहाँ पे बोर्ड भी लगा हुआ है चिल्ड्रन पार्क का, लेकिन अगर आप देखें तो बिल्कुल झूले जो है ही नहीं है। वो आए मेरे कहते हैं मेरे साथ आए शहजाद भाई, वो देखें आप जो झूले हैं, ये झूले तो ना हुए, ये तो कुछ और ही हुआ, बिल्कुल टूट फूट इंतज़ामिया जहाँ बाकी चीज़ों पर ध्यान नहीं दे रही, वहीं जो एक जलालाबाद पार्क की जो बात है कि झूलों के हवाले से बड़ा एक, क्योंकि बच्चे यहाँ पर बड़े शौक से आते हैं झूलों की वजह से, तो बिल्कुल टूट फूट का शिकार हो चुके हैं, बिल्कुल इस पर अदम तवज्जो का मज़ाहरा हो रहा है। यहाँ पर बाकी चेक कर सकते हैं, बिल्कुल बड़ा बुरे बुरे हालात हैं। तो बाकी यहाँ पर अगर हम बात करें, ये तो ठीक है, हमने झूलों की बात भी कर ली, अब हम बात करते हैं एक रेस्टोरेंट है यहाँ पे, इकलौता रेस्टोरेंट है आला नवाला रेस्टोरेंट, उसके हवाले से भी है कि यहाँ पर जो चीज़ें जो फ़रोख्त अशियाए खुद तो नोश फरोख्त की जाती हैं, तो खाने पीने की चीज़ें बड़ी महंगी फरोख्त की जाती हैं, जो अगर हम 20 रुपये के जो चाय का कप भी इसमें 30 रुपये कर लें तो वो यहाँ पर 40 रुपये के दिया जाता है, जो दूध पत्ती है 30 रुपये की वो 50 रुपये का दिया जाता है। तो उस हवाले से भी हम आए चले आला नवाला रेस्टोरेंट, वहाँ पर बातचीत करते हैं और वहाँ देखते हैं कि क्या प्राइस उन्होंने रखी हुई, क्या रेट्स हैं। जी नाज़रीन, हमारे साथ एक दोस्त मौजूद है, उनसे बातचीत करते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो इस वाले से क्या करें। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी, क्या नाम है आपका?
राजा तबारक नाम है मेरा जी। राजा तबारक साहब क्या करते हैं आप? मैं ग्रेजुएशन का स्टूडेंट हूँ। तो कैसे आना हुआ? बस वैसे घूम फिर के लिए आना हुआ। रोज़े कैसे जा रहे हैं? बहुत अच्छे माशा। अच्छा राजा तबारक साहब, आज हमने बाकी लोगों से बातचीत की तो हमें थोड़े से मसाइल यहाँ पे लगे जो पता चला हमें, जैसे कि इलीगल वे से लोग यहाँ पे दाखिल हो रहे हैं, उसके अलावा यहाँ पे जो इंतज़ामिया की सुस्ती है उस हवाले से भी, और सिक्योरिटी की भी यहाँ पे जो है वो कमी है, इस हवाले से आपका क्या राय है और आप क्या कहना चाहेंगे? जी मोहतरम, बिल्कुल ऐसा ही है। पार्क के अंदर सिक्योरिटी का इशू है, बाकी ऐसे लोगों का इंटरेस्ट भी है कि जो यहाँ पे आके रूल की वायलेशन करते हैं, लोगों को यहाँ पे डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं, लोग यहाँ डिस्टर्ब होते हैं। और इसके अलावा यहाँ इंतज़ामिया की नायाली भी है, पार्क के अंदर कोई डेवलपमेंट नहीं हुई। आपके सामने ये फवारे हैं, बिल्कुल इसी तरह से पड़े हुए हैं। दरख्तों की क्या हशर बना हुआ है ये आपके सामने है। इंतज़ामिया की बहुत मैं समझता हूँ इंतज़ामिया की नायाली है। ये सिक्योरिटी का जो इशू है ये भी इंतज़ामिया की नायाली होने की वजह से ही है। तो ये तमाम क्रेडिट मैं इंतज़ामिया को दे रहा हूँ, जिसकी वजह से, क्योंकि यहाँ इशू बहुत सारे क्रिएट हो रहे हैं। जो लोग यहाँ इंटर हो रहे हैं, ऐसे जो रूल की वायलेशन करते हैं या लोगों के अंदर जो खौफ व हिरास है, उन लोगों की वजह से है, सिक्योरिटी ना होने की वजह से है। तो ये सब क्रेडिट फिर उसी को जाता है। अच्छा राजा साहब, बड़ी खूबसूरत बात की आपने, इंतज़ामिया की एक उसके वाले से आपने बात की। तो मुझे ये बताएं कि जो लड़के, हम जैसे लड़के, वो तो इंतज़ामिया में नहीं आता कि जो लोग, चूँकि हमारी बहन माएँ भी हैं, हम किसी पे पर्सनल अटैक नहीं करके, कोई खास लड़का इस वाले से है या कुछ यंग लड़का, इलाज में नहीं है, वो कोई भी हो सकता है, इस वाले से वो तो इंतज़ामिया का कसूर नहीं है। चल हमें अपने तक तो कुछ करना चाहिए, जो एहतियात हम कर सकते हैं कि हम कोशिश करें कि अंदर जो एक लीगल तरीक़ों से दाखिल हो, लोगों की बहन माओं के साथ ना छेड़ें जो फैमिलीज यहाँ पे आती हैं। जी मोहतरम, बिल्कुल ऐसा ही है। अगर कोई ऐसा जो रूल की वायलेशन करते हैं जो लोग, वो अगर इंटर होते हैं तो इंतज़ामिया कम अज़ कम उसमें रोक सकती है। सिक्योरिटी के जो लोग होते हैं उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि ऐसे लोग जो इस तरह के काम करते हैं, इस तरह की हरकत करते हैं, उनको रोका जाए। यहाँ से गेट से अंदर इंट्रेस होने के लिए कुछ ज़ाहिर है कोई तरीक़ाकार होते हैं, आपका आईडी कार्ड हो या स्टूडेंट कार्ड हो, वो चेकअप हो, तो उसके बाद यहाँ अंदर दाखिल किया जाए। जो यह ज़ाहिर है ये सिक्योरिटी उस तरह से पावरफुल नहीं है जिसकी वजह से ये मिसाइल क्रिएट हो। लेकिन सिक्योरिटी पावरफुल नहीं है, सिक्योरिटी है ही नहीं है बिल्कुल, बल्कि यहाँ अगर ऐसा कहा जाए कि सिक्योरिटी है ही नहीं है तो ये ठीक रहेगा। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका। इन्होंने भी कहा कि इंतज़ामिया की नाहेली है और सिक्योरिटी की जो तमाम जो मैं कहता हूँ इस फितने की जड़ है वो सिक्योरिटी है। क्योंकि अगर मैंने पहले भी ये बात की और बारहा ये बात करूँगा कि अगर सिक्योरिटी की, मैंने सिर्फ ये बात की, अगर वहाँ पर एक पुलिस यूनिफॉर्म में एक आदमी बैठा हो तो उसका भी एक डर होता है। तब उस हवाले से भी एक बाकी जो हम भी अपने तक जो मसाइल जो हम कोशिश करें कि जो मसाइल हमसे क्रिएट हो रहे हैं उन पर हम काबू करें, मज़ीद लोगों से भी बातचीत करेंगे, देखते हैं वो क्या कहते हैं इस हवाले से। जी तो नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, काफ़ी हमने लोगों से भी बातचीत की, उनसे भी पूछा कि क्या यहाँ के जो मसाइल हैं, जो जैसा कि सबसे उन्होंने यही बात की कि इंतज़ामिया का बहुत ज़्यादा कसूर है। अगर आप चूँकि ये कह रहे हैं गेट बंद कर दिया, फैमिलीज़ के लिए मुख्तस कर दें टाइम, ये ठीक है फैमिलीज़ के लिए टाइम मुख्तस होना चाहिए, लेकिन अब गेट बंद करने के बजाय अगर आप ऐसा कर दें कि अपनी जो सिक्योरिटी है उसको आप बढ़ा दें और उस पर सख्त जो है वो आप नज़र भी रखें और उनसे काम भी लें, तो उस हवाले से बेहतर हो सकता है। और बाकी जो इसकी खूबसूरती है, जो दरख्त हैं उनको भी मैंने देखा है कि टूट फूट का शिकार हैं, जो उसके अलावा जो झूले हैं उनके हवाले से भी है। अगर इस पर संजीदगी से थिंक कवर किया जाए तो इंशाल्लाह हम इस प्रॉब्लम से जो है वो निजात हासिल कर सकते हैं। जो मुजफ़्फ़राबाद की खूबसूरती जलालाबाद पार्क, तो उस पर भी जो है वो उसको जी खूबसूरती के मज़ीद चार चांद लग सकते हैं। अपने मेज़बान सप्तान मीर को आज तक के प्रोग्राम के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।